देखिए दोस्तों, मैं बड़े पत्थर पर चढ़ चुकी हूँ और क्यों चढ़ चुकी हूँ कि यहाँ से नज़ारा बहुत खूबसूरत लग रहा है। ये मेरा ज़िंदगी, मैंने बहुत सारे सफ़र किए हैं अपने घर वालों के साथ। मेरा ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत सफ़र है ये कश्मीर का सफ़र। मेरी ख्वाहिश थी, बचपन से मैंने कश्मीर का नाम सुना था, लेकिन आज मेरी ख्वाहिश पूरी हो चुकी है। मैं कश्मीर आ चुकी हूँ और यहाँ के नज़ारे, यहाँ के लोग, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, आप देख सकते हैं इसकी खूबसूरती। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।